अगर आप अपनी बिल्ली को खाने में 1 साल तक सिर्फ गोश्त दें तो क्या होगा, चलिए जानते हैं। पहले दिन बिल्ली गोश्त पर ऐसे टूटेगी जैसे सालों बाद शिकार मिला हो। आंखें फोकस, पंजे तैयार, पूरा शेर वाला मोड। पहले हफ्ते में बिल्ली पूरी तरह ऑब्सेस्ड हो जाएगी, हर वक्त गोश्त। और आप नोटिस करेंगे कि उसके बाल चमकदार, नरम और सिल्की हो जाएंगे। आपने उसकी वाइल्ड साइड अनलॉक कर दी है। 1 महीने बाद वही बिल्ली, लेकिन उसका जिस्म टाइट होने लगेगा, मसल्स साफ नजर आएंगे और बिल्ली बिना थके छलांगे लगाने लगेगी। कैट स्क्रैचर पर ऐसे चढ़ेगी जैसे ग्रेविटी एग्जिस्ट ही नहीं करती। 1 साल बाद आपकी बिल्ली लेवल अप हो चुकी होगी, शिकारी इंस्टिंक्ट्स वापस आ चुकी होंगी, दांत साफ और एनर्जी फुल ऑन। आप अपनी ही बिल्ली को देखकर सोचेंगे कि ये इतनी डिफरेंट कैसे हो गई। और ये सब किसी मैजिक की वजह से नहीं, इसलिए कि आपने उसे वो खाना दिया जो उसकी फितरत है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करने के साथ साथ अपने कैट लवर दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।